ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਵੈਲਕਮ ਆਲ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮ ਫੈਸਟੀਵਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਜੀ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸਿੱਖ ਲੈਂਸ ਸਿੱਖ ਆਰਟਸ ਐਂਡ ਫਿਲਮ ਫੈਸਟੀਵਲ ਇਹ ਹਰ ਸਾਲ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਅਮੈਰੀਕਾ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਐਂਡ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਮੋਸਟ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਐਮੀਨੈਂਟ ਮੀਡੀਆ ਪਰਸਨ ਸਾਡੇ ਪਰਫੋਰਮਰਸ ਫੋਰ ਟੁਮੋਰੋ ਸਾਡੇ ਆਰਟਿਸਟ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਜੀ ਬਿੱਕੀ ਸਿੰਘ ਭਾਜੀ ਹੂਜ਼ ਦੀ ਫਾਊਂਡਰ ਆਫ ਸਿੱਖ ਲੈਂਸ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਐਂਡ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਮੈਮ ਹੂਜ਼ ਕੋ ਫਾਊਂਡਰ ਆਫ ਸਿੱਖ ਲੈਂਸ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਮੈਂ ਬਿੱਕੀ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ ਸੇ ਅ ਫਿਊ ਵਰਡਸ ਟੂ ਦੀ ਆਡੀਅੰਸ ਐਂਡ ਦ ਮੀਡੀਆ ਆਊਟ ਦੇਅਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੈਗਾ in films and media, you know, documenting Sikh stories. And, you know, this time, 9-11, Western world, which study identity to question kita gaya. So people were not aware of that. So what we started doing was, we started producing films, and we started doing a film festival. The dust took saal pehle assi ek scholarship start kita hega film school de the Chapman University jo scholarship hega jithe American students they learn about Sikhism while working on Sikh centric films. And so wo usi films dekhoge and phir ek aur assi Destination S program start kita ke, you know, there are lot of Sikh filmmakers around the world, so we started supporting, and that's how I met Ojasvi 3-4 years back. And they have been producing beautiful films and submitting to Sikh Lens Foundation. So suddenly now the film festival on the third week of November is on that, and it's really a big effort, 4-day effort. And so we have been talking, so I spoke with Ojasvi that, you know, we should bring this festival to Chandigarh, and where it will give a chance to have the local community participate and see what we are doing here. Thank you. Thank you so much, Paji. Now I will give the mic to Gurpreet ma'am to say a few words. My name is Gurpreet and I'm a co-founder of Sikh Lens and Vicky. What is the reason and what is the impact of the film festival? In the diaspora, Sikhs are misunderstood, especially after 9-11, and there have been a lot of attacks on Sikhs as well. So it's very important to educate people and create awareness about who Sikhs are and what they stand for, what they represent. And the film festival is one way, because in the West you cannot really speak about religion, people get uncomfortable. And speaking of your art, your culture, your way of living, and what you represent is a much better way of doing it. And film and media, as you can see, the digital media is the way forward. The impact of it has been that you, for the past 10 years, you have students, American-born students, who have learned what Sikhism is and traveled the world to film and document Sikh subjects and what they're doing. And also we showcase films like Ojasvi is living in India and you know what he is doing. And so there are films made by Sikh filmmakers that are non-Sikh related subjects, but those we showcase those as well. And this also then gives a platform to young youth and inspires them in the different fields that they do besides engineering or medicine or the services. So it's giving an opportunity as well to young Sikh artists, filmmakers, writers to showcase their talents as well. So that's the impact. And it also impacts our youth down the line and inspires them in whatever they might be able. Thank you. Thank you so much, Gurpreet ma'am, Vicky sir, for encouraging the youth to find different ways to, you know, bas wo engineering, doctory, pharmacy, architecture, conventional professions main hai venture karein, unko kuch creative art forms mile,
know, they enter filmmaking, they do painting, they do calligraphy, they do whole bunch of stuff, जिससे उनका creative soul भी satisfy हो और society को भी कुछ मिले, either in the form of education or entertainment. आप उसके लिए हम कल का program schedule और unveiling एक बार discuss कर लेते हैं. कल बहुत ही एक महत्वपूर्ण दिन है. कल हमारे पास 17 films हैं, 3 sessions हैं, जिनमें से 5 फिल्में इंडियन productions हैं और 12 फिल्में international productions हैं. और कल फेस्टिवल की जो ओपनिंग फिल्म रहने वाली है वो एक इंडियन फिल्म रहने वाली है और क्लोजिंग फिल्म एक इंडियन फिल्म रहने वाली है. इसके अलावा हमारे समक्ष बहुत ही अच्छे हमारे शहर के इन्होंने नामी जामी दिग्गज हमारे बीच प्रस्तुत हैं. मैं उन सब के नाम लेना चाहूँगा. कल हमारे दो और सेगमेंट्स हैं, आप पोस्टर्स देख सकते हैं. तो क्रिएटिव सीक्स डिस्प्लेइंग देयर वर्क ऑफ आर्ट और एक क्रिएटिव सीक परफॉर्मेंसेज जो आप देख सकते हैं. तो कल एक बहुत ही बड़ी विनोद चौहान सर की इस साल की सबसे पहली बड़ी, सर इफ आई एम राइट, 2020 की सबसे पहली बड़ी फोटोग्राफी एग्जीबिशन की होगी, विच इज़ टाइटल्ड चरण छू, विच इज़ बेस्ड ऑन दी जहाँ जहाँ गुरु नानक देव जी पंजाब में 80 गुरुद्वारा में गए थे. कितने सर, कितने गुरुद्वारा? 80 गुरुद्वारा में. वो सारे गुरुद्वारा की एक फोटोग्राफी एग्जीबिशन है जो कि 2020 की चौहान सर की पहली एग्जीबिशन है. और सर ये हैज बीन रैंक नंबर 1 बाय इंटरनेशनल यूनियन ऑफ फोटोग्राफर्स बाय हांगकांग एंड नंबर 10 बाय टॉप ट्रैवल फोटोग्राफर बाय द फोटोग्राफिक सोसाइटी ऑफ अमेरिका. सो आई थिंक चौहान सर के लिए जोरदार तालियां हो जाए एक बार. सर की एग्जीबिशन डिस्प्ले होगी और सर हमारे साथ होंगे वहां पे रूबरू करने के लिए भी. आप लोग आ सकते हैं, सर होंगे टैगोर थिएटर में. उसके बाद हमारे समक्ष हैं ऑलमंड सिंह. ऑलमंड सिंह इज द यंगेस्ट हमारे बीच, अभी 19 साल के, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर. और फॉर हिज लार्जेस्ट ड्राइंग बाय एन इंडिविजुअल में इनका नाम दर्ज है गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में. एंड ही इज अ माइक्रो इंग्रेवर ऑलमंड आर्टिस्ट, यानी कि एक बादाम के ऊपर आपकी पूरी फोटो बना सकते हैं. और ये गुरु नानक देव जी बायोग्राफी एंड इस टीचिंग्स बनाने जाने लगे हैं ऑलमंड्स के ऊपर, जिसका इन्होंने नाम रखा है सोल ऑफ सिखिज्म वॉल्यूम 1. तो इस बारे में बात करने के लिए द यंग एंड डायनेमिक ऑलमंड सिंह वुड बी प्रेजेंट एट द सिकलैंड सिकार्ट्स एंड फिल्म फेस्टिवल टुमारो एट द टैगोर थिएटर. फिर उसके बाद है हमारे साथ हमारे समक्ष प्रस्तुत डॉक्टर देवेंद्र पाल सिंह सहगल. सर लिम्का वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड होल्डर हैं फॉर द वर्ल्ड्स स्मॉलेस्ट काइट, जो कि एक पिन के थ्रू पास की जा सकती है. और इसको दिखाने के लिए देवेंद्र सर कल हमारे बीच प्रेजेंट रहेंगे. और इनकी जितनी भी सब्जेक्ट्स पे, सोशल सब्जेक्ट्स के ऊपर काइट्स होती हैं, वो देवेंद्र सर कल वहाँ पे एग्जिबिट करेंगे और आपके साथ रूबरू भी करेंगे. उसके बाद हमारे बीच प्रस्तुत होने वाले हैं हरदीप सिंह जी. ही इज फ्रॉम अमृतसर, वो एक कैलीग्राफी आर्टिस्ट हैं एंड ही इज द ग्रेट ग्रैंडसन ऑफ भाई ज्ञान सिंह नकाश, who has given 32 years of his life working on the walls of Shri Harmandir Sahib Golden Temple ke andar as a fresco artist. Unke great grandfather ne kaam kiya tha. To Hardeep Singh has carried the legacy aur Hardeep Singh hamare beech prastut honge aur unhone gurbani ke upar bahut hi behtareen calligraphy ki hai, wo aap sare dekhne kal zarur aaye. And ये सारी एग्जीबिशंस, ये सारा फिल्म फेस्टिवल बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है जी. कोई भी ऑडियंस इस पर अभी टिकटिंग नहीं है. आप सारे सर भारी तादाद में आएँ और फिल्म फेस्टिवल का लुत्फ उठाएं, आर्टिस्ट से मिलें, उनसे इंटरेक्शन करें. उसके बाद हमारा सेकंड सेगमेंट है आर्टिस्ट परफॉर्मेंसेज का, दैट इज द क्रिएटिव सीक परफॉर्मेंसेज. और सबसे पहली परफॉर्मेंस रहेगी लिली स्वर्ण मैम की. लिली स्वर्ण मैम हमारे बीच प्रस्तुत है, बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर लिली स्वर्ण मैम. और मैम एक इंटरनेशनली एक्लेम्ड मल्टीलिंगुअल पोएट हैं, ऑथर हैं, कॉलमिस्ट हैं, पीस एम्बेसडर हैं, रेडियो शो होस्ट हैं और हिस्ट्री के ऊपर भी इन्होंने बहुत काम किया है. और इनकी बुक है ट्रेलिस ऑफ एक्सटेसी, इट वाज लॉटेड एट द जर्नल ऑफ कॉमनवेल्थ लिटरेचर लंडन. और इनकी दूसरी बुक है द जिप्सी ट्रेल, विच हैज नो शी हैज वॉन 38 इंटरनेशनल एंड नेशनल अवार्ड्स. और इनकी मैम की जो पोएट्री है वो 15 लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट की गई है और इनकी बहुत उर्दू में गजलें भी गाई गई हैं. तो लिली मैम वुड बी प्रेजेंट ऑन स्टेज और मैम से हम
मैम क्या सुनेंगे कल, पोएट्री सुनेंगे, गजल सुनेंगे, दैट इज वो हम कल पे छोड़ेंगे जी, दैट इज अ सरप्राइज पैकेज, बट लिली मैम विल बी देयर, शी विल बी देयर एट द रेड कार्पेट, एंड आप सब लोग लिली मैम को सुनने जरूर आए 2 बजे. Then in the evening segment, in the afternoon segment, sorry, the second slot, we'll have the ace and the renowned comedian and television presenter, my friend Minto Singh. Minto Singh is present there. A big round of applause for Minto Singh. Minto bhai ko aapne bahut baar television mein live performances mein dekha hai, aur ye jab bhi stage pe chadte hain, he sets the stage on fire. So Minto Singh, we are you know. Privileged to have you, sir, at the stage tomorrow. Minto bhai will be there, और आपको हंसाएंगे, ये आपसे बात करेंगे. In the evening segment, then we have, you know, the young and dynamic spoken word poet, Amy Singh. Amy Singh would be reciting beautiful and soulful poetries that is based on cross border, and through her poetry she promotes peace, and you know she brings out all the social concerns beautifully knitted through her words. So big round of applause to Amy Singh, she will be present tomorrow. And then we have the young and dynamic Kamalpreet Singh. Kamalpreet Singh is a renowned television actor. He is the boy of Chandigarh. Chandigarh is proud of him. He happens to be a dear friend, and Kamalpreet's 2 films Zuban and Roo would also be playing at the festival, so Kamalpreet would also be present, and you know, mark his presence out there. And now we move on to the films that would be playing at the festival. So the first film would be Benediction. Benediction, directed by Harjeet Singh Oberoi, would open Sequence India chapter at 12 p.m. And the second film would be The Lions of London by Samantha Andre and Carly Berryhill. The third film would be I Run While Talking to God. This is Fauja Singh Saab's documentary, directed by Jessica Dutchman and James Parker. The fourth film of the first session would be Shades of Indigo, directed by Hansjeet Duggal. The fifth film would be Growing Life. It's an Australian film directed by Stephen Christopher Spears and Zan Floyd Luo. The second segment of films would begin at 3 p.m. and would showcase 5 films. Again, 5 or 6 films, yeah, 6 films. The first film would be Sick for Formaggio. So it's based on the cheese pioneers of Italy, and that they happen to be Sikh. Sikhs. So Sikhs are ruling the cheese industry in Italy, and that is what the film essentially talks about. The film has been directed by David Bison, Katie Wise, and Dan Duran. The second film of session 2 would be Ride with Pride. It's again an Australian film directed by Mickey Miller, Nunukawa Singh, and Tepens. So 5 directors of 1 film. Third film would be Roo, which features Kamalpreet Singh and the young artist of Chandigarh, actor of Chandigarh, Gary Dillon. The fourth film would be Red, White and Beard, which is directed by, it's an American production, directed by Ben Fischinger, Matthew Rogers and Ryan Westra. The fifth film would be The Prisoner's Song, you know, so this film also played at the Military Literature Festival in Chandigarh, and we are again delighted to, you know, bring it back, and it has been directed by the Hollywood filmmaker Michael Singh. The sixth film would be Pug, and it has been directed by Nadeep Khurbe. The sixth film would be Style with Core. It's again an Australian film, and it has been directed by Sky Barclay, Orion Huang, Stephen Spears, Zan Luo, Ben Yates, and Lydia Arelio. So you see, we have a diverse group of filmmakers. You know, bahar ke filmmakers, you know, they are making Sikh-centric films, and then we are presenting our cinema to them. So this is the beauty of the film festival. We would love to have you all watch best of these films. Now we open to the final segment of the films, that is 6 p.m. That is the last session 3, and the session 3 opens with the widely acclaimed short film Zuban, which fetched Kamalpreet Singh the award for best actor at the film festivals and the film the best film award. The second film would be She Who Questions, which is a Scotland production directed by Rachel Layton, Elliot Powell, Jordan Romeo, Riani Singhi, Paloma Young. The third one would be on the internationally acclaimed artists, the Singh Twins. And it's a Britain-UK production, and the film has been directed by Ariel Fisher, Tyler Kurd,
Jacob Taylor and David Thompson. The fourth film would be Scars That Remain After 100 Years of Jallianwala Bagh. So this film would feature the interviews and spoken truths of all the descendants of the martyrs of the Jallianwala Bagh massacre and how they feel after 100 years. And I'm happy to share a lot of them, even the bloodline relation of Shaheed Udham Singh would be present amongst us tomorrow during the screening of these films. So please tusi sare zarur aao te inna nu milo aake. They are the real people jinna de great grandfathers ne sadi country layi, you know, they have sacrificed their life for our freedom struggle. So from my heart, I give a big round of applause to such people who actually agreed to, you know, be a part of this film. The closing film of the festival is Chaurasi. Chaurasi is the unsung chapter of 1984, and that's it. And the star cast of the film would be present during the festival. And the film has been written by Mohanraj Sharma ji, and the narrator of the film who gave us the idea of the story would also be present. And the entire star cast would also be gracing the red carpet. And this would be the closing film of the festival. And this roughly plays around 7:30 PM tomorrow. And then we'll be concluding with a vote of thanks, and followed by pictures at the red carpet. So please spread this message. This is Sikh Lens, Sikh Arts and Film Festival, the India chapter. This is happening for the first time in Chandigarh, and we are showcasing 17 unseen films. These films you haven't, ye aapko na theater mein dekhne ko milengi, na aapko internet pe dekhne ko milengi. Shayad ek aur inme se internet release ho chuki hogi ab tak, kyunki humne pichle 10 saalon ke archive se best filmein hand pick ki hain jo Sikh Lens ke various festivals mein chali hain. Inme se shayad ek do filmein release ho chuki hongi, but majorly unreleased filmein hain, na ye aapko TV pe dekhne ko milengi, ye sirf aapko film festival. अब लोगों की मंशा रहती है कि वो फिल्म फेस्टिवल देखने जाएं, तो हम फिल्म फेस्टिवल अब चंडीगढ़ ले आए हैं. तो बस इतनी लोगों से दरखास्त है कि आएं, प्लीज़ अपनी प्रेजेंस से एक ऑडियंस बन के, दोस्त बन के, मान बख्शें, फिल्में देखें, आर्टिस्ट से मिलें. इट्स अ आर्ट्स एंड फिल्म फेस्टिवल. थैंक यू ऑल, आप लोग आए. एंड नाउ अब हम आपसे कल फिल्म फेस्टिवल में मिलेंगे. नाउ वी ओपन टू क्वेश्चंस, अगर किसी के हैं तो प्लीज़. थोड़ा तुसी टर्न कर लो नीचे वाला बस. थैंक यू. माय योजस्वी जो का प्रोग्राम होगा सिख लेंस सिख आर्ट्स एंड फिल्म फेस्टिवल चंडीगढ़ 20 पहली बार इंडिया में. इट्स बीन रनिंग इन द यूएस फॉर 15 इयर्स एंड इट स्टार्टेड आउट विद अ 4-hour फेस्टिवल एंड इट नाउ इज अ 4-day फेस्टिवल. वी शोकेस डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स मोस्टली which are about 6 subjects all over the world, and include the scholarship films that the students make. Also showcase films by alumni and other filmmakers about 6 subjects, or the filmmakers might be 6 themselves. And the reason for doing this is living in the West, we realize that Sikhs are very misunderstood, and we need to educate people about who we are. It's that simple. We need to create awareness ourselves and tell our own stories. In the process, it's also happened that we've been able to inspire many young people and old people, and especially our youth who are growing up in a Western culture and who actually know nothing about our history and about our religion. And also, it gives an opportunity for young artists, writers, authors, to showcase their talents, because we also have a section called Creative Sikhs, and we have authors come and read stories to the children about their children's books. So it gives an opportunity and a platform to many people to showcase their talents. And another question is it limited to India, or it is bahar bhi ye hamari cheez phaili hui hai Sikh jo art hai hamara? So Sikh Lens is headquartered in California, and we are embedded in Chapman University. Through their productions, we are having film festivals. We have a program called Sikh Lens in a Box, and that is a mini version of the program, and which is happening around the world.
आर्ट में मतलब जितनी भी हम फिल्म्स कल दिखाने वाले हैं तो इनका मेन फीचर क्या है, मतलब इज इट बेसिकली ऑन क्राइम और पॉलिटिक्स और एंटरटेनमेंट और कॉमेडी, तो किस चीज़ पे बेसिस है अपनी मूवीज? सो जो कल फिल्में हैं 17 फिल्म्स हैं जिसमें से 5 इंडियन प्रोडक्शंस हैं और 12 फॉरेन प्रोडक्शंस हैं फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, यूके, स्कॉटलैंड, और इट्स अ मिक्स्ड बैग। जैसे फौजा सिंह साहब की डॉक्यूमेंट्री भी चल रही है, जलियांवाला के 100 ईयर्स भी चल रही हैं, फिक्शन भी है, क्राइम भी है, कॉमेडी भी है, रियल लाइफ इंस्पायरिंग भी हैं, कोई कम्युनिटी की कोई प्रॉब्लम्स हैं, फैशन के ऊपर है फिल्म। सो इट्स अ मिक्स्ड बैग। इसमें वुमेन सेंट्रिक फिल्म्स भी हैं, बच्चों वाली फिल्म भी है, रू इज़ वेरी मच चाइल्ड सेंट्रिक फिल्म, और थोड़ी हार्ड हिटिंग सब्जेक्ट्स भी हैं। सो इट्स अ मिक्स बैग, क्योंकि पहली बार फेस्टिवल इंडिया में कर रहे हैं तो जितनी मैक्सिमम ऑडियंस की डाइवर्सिटी हम केटर कर पाएँ वो हमने ख्याल रखा है कि इस बार हम फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो वो सारा मिक्स बैग एक बार ज़रूर करें। और ये बहुत सालों से कैलिफोर्निया में हो रहा है, पिछले सर 18 फिल्म फेस्टिवल हैज़ बीन 18 ईयर्स, और इंडिया में पहली बार आ रहा है। सो बहुत सारे लोग भारी तादाद में इंडिया से बाहर जाते थे, इस टाइम हमने कोशिश की कि फेस्टिवल को इंडिया ले आएँ सो दैट मैक्सिमम लोग यहाँ इस फेस्टिवल का लोग उठा पाए, एंड एंट्री इज़ फ्री, सो वी इनकरेज अ लॉट ऑफ पीपल टू कम एंड वॉच द फिल्म्स। और इसमें हमारे पास गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड आर्टिस्ट विनोद चौहान साहब, डॉक्टर देवेंद्र पाल, ऑलमंड सिंह, लिली मैम, मिंटो सिंह, इन सब की परफॉर्मेंसेज हैं, इनका डिस्प्ले वर्क ऑफ आर्ट है, एमी सिंह का सर एग्जीबिशन है, चरण छू सर बताएंगे क्या होगा। मैं ये बताना चाह रहा था कि जो आपका सवाल आया था कि सिख गुरुज के बारे में हो, तो वहाँ पर एक ब्रोशर रहेगा, वो भी फ्री, क्योंकि फ्री एग्जीबिशन है, फ्री ये सिख फिल्म फेस्टिवल है, तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन भी फ्री है, जिसमें सिखिज्म के बारे, कीर्तन करो, नाम जपो, वंश जपो, मूल मंत्र, ये थोड़ी सी चीज़ें, और अपना 10 गुरुओं के बारे जो सारा कुछ लिखा है वो फ्री डिस्ट्रीब्यूशन उसका भी होना है। अभी तो उसकी एग्जीबिशन है और ब्रोशर है, वो कहानी है, कुछ हमारे बनाने के लिए भी छोड़ दें सर, हमारा काम है कलाकारों को ढूंढना, फिर उनकी फिल्म। और सर ये सारी फिल्में सिखलेस प्रोडक्शंस हैं, जो कि सिखलेस फाउंडेशन ने इन कंट्रीज में इन फिल्म मेकर्स के साथ फिल्म मेकिंग ग्रांट स्कॉलरशिप्स जितने भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं उनके थ्रू उनको फंड्स दे के ये फिल्म बनाई हैं। सो यू नो क्वेश्चन आता है कि भाई ये सब काम हम क्यों कर रहे हैं? काम इसलिए कर रहे हैं कि सिखों की जो प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन है फिल्म, मीडिया, ब्रॉडकास्ट, जर्नलिज्म में, क्योंकि सिख वहाँ पे है नहीं है। अभी आप नेटफ्लिक्स में देखो, अमेजॉन प्राइम में देखो, नेटफ्लिक्स का एक्विजिशन बजट फॉर दिस ईयर इज $22 billion with a B, billion dollars, एंड और उनकी जो एग्जीक्यूटिव लीडरशिप है उनको किसी को नहीं पता कि ये सिख लोग कौन है। तो हम लोगों ने बड़ी एक स्ट्रेटजी यूज़ की है कि 10-15-20 साल में ये जो हमारा स्कॉलरशिप है, स्कॉलरशिप मेन स्ट्रीम यूनिवर्सिटीज़ में है, देर इज़ नो डिस्क्रिमिनेशन कि उधर कौन जा रहा है, जो भी वो क्लास है उधर पढ़ रही है। जैसे आप मेडिकल स्कूल में जाते हो, मेडिसिन करते हो, अपनी MBBS करते हो, उधर आप डाइसेक्शन करके लर्न करते हो, एनिमल्स पे डाइसेक्शन करते हो, ह्यूमन बॉडी को एक्सपोज करके एनाटॉमी पढ़ते हो। सो इसी तरह ये फिल्म स्कूल के यंग स्टूडेंट्स हैं, दे आर बेसिकली यूजिंग सिख सेंट्रिक सब्जेक्ट मैटर्स टू लर्न द क्राफ्ट ऑफ फिल्म मेकिंग, दैट्स नंबर वन। सेकंड ये चीज है कि 10-15 साल में दे आर गोइंग टू बी द की एग्जीक्यूटिव्स ऑफ द नेटफ्लिक्सेस ऑफ द वर्ल्ड, Amazon Primes ऑफ द वर्ल्ड। स्टोरीज की कोई शॉर्टेज नहीं है। अगर मैं आज तेजस्वी को बोलूं कि मेरे को 5,000 स्टोरीज दीजिए, ये कहेगा मैं बिकी पाजी ये लो 10 स्टोरीज में फंडिंग है ये थोड़े को। सो दिस इज द प्रॉब्लम, वी डोंट हैव फंड्स टू फंड। अब वहां पे क्या है कि वो फंडिंग जो हो रही है, मैंने आपको बताया $22 billion उनका एक्विजिशन बजट है, वो स्पेंड ही कर रहे हैं। दे ओनली वांट टू लुक एट द सब्जेक्ट मैटर। आप ही लाइफ में वहीं पे इन्वेस्ट करोगे जहां पे आपको कुछ समझ है कि भाई ये मेरे को बिल्डिंग लेनी है या यहाँ पे कुछ फंड डालना है, वहाँ पे आप इन्वेस्ट करेंगे, राइट? सो ये एक बहुत बड़ी स्ट्रेटजी है हमारी कि भाई 10-15-20 साल में ये सारी यंग फिल्म मेकर्स ऐसी पोजीशन में पहुंच जाएंगे लीडरशिप रोल में जहाँ पे वो ग्रीन लाइट कर देंगे। ग्रीन लाइट एक टर्म है फिल्म मेकिंग में, जब बजट अप्रूव हो जाता है उसको वो बोलते हैं। सो आई डोंट थिंक देयर इज अ शॉर्टेज ऑफ मनी, बट हम लोग उस फॉर्म में अभी तक पहुंचे नहीं है। तब हमारी क्या है कि सिखों की प्रॉपर फिल्म्स बननी शुरू हो जाएंगी मेन स्ट्रीम से,
and pretty beautiful stories hain kal aap aage dekhiye it will make you laugh it will make you cry it will emotionally hum to chahte hain ki aap hamare sath engage hojiye आपको इतनी समझ है हमें आइडियाज दीजिए कि किन किन और चीजों पे वी कैन मेक दीज शॉर्ट डॉक्यूमेंट्रीज थैंक यू जहाँ पे सर को नहीं पहचानते सर पहचानते तो हैं लेकिन कहीं ना कहीं वो फिल्मों में हास्य का पात्र बने हुए हैं अनलेस कोई ना कोई सीख कुछ बहुत बड़ा अकम्पलिशर ना हो जाए तो उस पर उन पर फिल्म बनाना देखिए ये विजुअल आर्ट है अगर कोई अब फॉर एग्जांपल आप कल फिल्म फेस्टिवल में आएंगे तो फौजा सिंह साहब की डॉक्यूमेंट्री है आप अकम्पलिश सीख जब दिखाते हैं तो सिकनेस फाउंडेशन कहती है कि फिल्म मेकर कोई भी हो या सब्जेक्ट सीख सेंट्री को या सिख जो बच्चे हैं वो एक कन्वेंशनल कामों में ना बढ़ के उनके लिए और एवेन्यूज भी खुले कि वो फिल्म मेकिंग एज ए करियर अपॉर्चुनिटी ले फोटोग्राफी एज ए करियर अपॉर्चुनिटी ले मेरा क्वेश्चन है जी देयर सर्टेन स्टेट्स ऑफ कंट्रीज इन द वर्ल्ड दे डोंट रिकॉग्नाइज क्रिकेट आउट जी सर हैव यू एवर मेड समथिंग टू हॉपे कैसे लोगों का जान में ये वहां पे ऐसे कैसे कर रहे हैं सर सिग्नेंस पिछले 18 सालों से 3 दिन के फिल्म फेस्टिवल 4 दिन के फिल्म फेस्टिवल करते हैं कैलिफोर्निया में सर फिल्में मैं आपको बताऊं नहीं सर वो हर कंट्री में सब जगह आप भी नहीं जानते 9/11 के बाद ये मैम एड्रेस कर पाएंगे हर कंट्री में ऑलमोस्ट सिकलेस प्रोडक्शन आप एक फिल्म में इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि उन कंट्री में लोगों को फिल्म बना के दिखाई जाए सर फिल्मों का हमारे पास बैंक भी बहुत ज़्यादा है लेकिन हमारे पास दिखाने को इस बार एक ही दिन है तो एक दिन में सारी फिल्में ला पाना भी एक हमारे लिए चैलेंज है हाँ अब हम इतनी कंट्रीज घूमे नहीं है पर भगवान के रहने की जहाँ घूमे वहाँ कोई ना कोई अपना भाई मिलेंगे मिशन तो आपके यही है ना जी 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 मैम आप कुछ बोले आई वांट टू से समथिंग अबाउट आप तो देशों की बात करें विदेशों के साथ आपका नाम क्या है माय नेम इज अरुण खेड़ा Kheras, I'm nice meeting you. My name is Lily Swaran, but I will tell you closer home. My son was an army officer's son, and he was going to school in various cantonments all over India. He used to come home with his patka in his hand and his juda flowing, because nobody knew a Sikh in remote places in Assam and Bengal. तुसी तो विदेशा निकाल कर रहे हो। हाँ, इंडिया की गाल तुसी देखो, छोटे-छोटे सिख बच्चे हैं वो लोग की पसंद है और वो traumatize करते हैं सारे। यही कुछ है करियर फाउंडेशन है ना तो वो दूर दूर अस पहुंचागे जो जस्टी वर्ग के मुंडे होंगे विक्की सिंह वर्ग के लोग होंगे तो अभी पहुंचागे बट लेट अस बी क्लोजर होम एंड लर्न टू लव सिक्स इन इंडिया आई होप यू विल अंडरस्टैंड माय एम्पैथाइज विद मी थैंक यू मैम एनी अदर क्वेश्चंस अमन आई वुड लाइक टू इनवाइट अमन ऑलमंड सिंह एंड ऑलमंड प्लीज ऑलमंड डॉगी का नाम ऑलमंड सिंह आ गया ही इज अमन गुलाटी इज अ वेरी गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड होल्डर अमन प्लीज बैठिए एंड अमन शी वुड लाइक टू शेयर हिज एक्सपीरियंस ऑफ बीइंग एट दी गुड मॉर्निंग वाइब्रो जी का खालसा वाइब्रो जी की फतेह जैसे कि मैं सिकलेंस फिल्म फेस्टिवल में अपना हलमंड पोर्ट्रेट्स की सीरीज को डिस्प्ले कर रहा हूँ श्री शुड बेसिकली टोल्ड अराउंड गुरु नानक देव जी लाइफ एंड टीचिंग एंड द सोल ऑफ सिखिज्म पार्ट वन एंड प्रीवियस दिस सोल ऑफ सिखिज्म विच वाज लॉन्च्ड बाय ऑनरेबल राम बिरला जी स्पीकर ऑफ पार्लियामेंट ऑफ इंडिया तो मेरे सोल ऑफ सिखिज्म सीरीज का मीनिंग है कि उसमें गुरु नानक देव जी के लाइफ एंड टीचिंग्स को मैंने पूरा डिस्प्ले किया है देयर आर 70 आलमंड्स पोर्ट्रेट्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट और वो पोर्ट्रेट्स के ऊपर गुरु साहब का पूरा ट्रैवल उनके जो मैसेजेस हैं जैसे कीर्त करो वर्ण छको नाम जपो और गुरु साहब ने जो जो टीचिंग्स अपनी दी अलग अलग जगहों पे जाके उनकी उदासियाँ हैं वो सारी एक आलमंड के ऊपर सिंगल पीस ऑफ आलमंड के ऊपर वो सारी डिस्प्ले है तो वो कल सिकलेंस फिल्म फेस्टिवल में आपको देखने को मिलेंगी इसके साथ मैंने कई प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट्स के भी पोर्ट्रेट्स आलमंड के ऊपर दिए 4 साहब ज़्यादा पूरी सीरीज को मैंने आलमंड के ऊपर किया जो मेरी पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में लॉन्च हुई थी और मैं गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हूँ अपनी लार्जेस्ट वन बाय इंडिविजुअल के टाइटल में थैंक यू सो मच बिग राउंड ऑफ अप्लॉज तो है विनोद जान सर ऑन स्टेज सर प्लीज आए और चरण छू के बारे में बताएं कि कल एग्जीबिशन में क्या होने वाला है
गाय गोविंद का खालसा गाय गुरु जी का खालसा। जो ये चरण छो एग्जीबिशन है ये पंजाब के 70 विलेजेस हैं जिसमें 80 गुरुद्वारास हैं जहाँ गुरु नानक जी अपनी वेरियस उदासीज में गए थे। ननकाना साहिब के बाद जब गुरु नानक जी सुल्तानपुर लोधी आए तो वो 14 साल 9 महीने 13 दिन सुल्तानपुर लोधी में रहे, और जब वो मुगल खाने में मोदी थे तो उनके ऊपर एक एलिगेशन आया क्योंकि एक दिन वो 13 13 13 करते उन्होंने सबको ग्रॉसरीज बांट दी, तो उनके ऊपर ये एलिगेशन आया कि उन्होंने नवाब के मोदी खाने में घाटा डाला है। और जब वो ऑडिट हुआ तो उसमें पता चला कि उस नवाब ने गुरु नानक जी को 757 रुपये लौटाने थे, तो उनसे पूछा गया कि इसका क्या किया जाए, तो उन्होंने कहा कि इसको गरीबों में बांट दिया जाए, और उन्होंने मोदी खाना छोड़कर उस वक्त फैसला किया कि मैं बेहद उदासीस करूँ और सिखी को प्रमोट करूँ। तो जहाँ जहाँ वो गए पंजाब के अंदर गए वो तीर्थ या होली प्लेसेस उनको मैंने डिफरेंट एंगल से कैप्चर किया है, और एक छत के नीचे कल टेबल थिएटर में जो लार्जेस्ट शो होने वाला है एक एप्रीहेंशन है बच्चों का बुजुर्गों का और युवा का, वो इतनी एरिया में ट्रेवल नहीं कर सकते पंजाब के जो गुरुद्वारा है, तो एक रूफ के अंदर आपको सब गुरुद्वारा डिफरेंट एंगल से देखने को मिलेंगे जो हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है, कहीं पर थड़ा साहिब है कहीं पर थम साहिब है या कुआ है जिसे गुरु नानक जी ने पानी लिया था पिया था, और जहाँ पर उन्होंने गोष्ठी की वो स्थान वो सारे हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस के प्लेसेस वो गुरुद्वारा उसकी प्रदर्शनी कल होगी। एंड दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम चरण छो इज कमिंग टू दिस रीजन, और आज तक मेरे को SGPC वालों ने भी ये कहा था कि जो काम SGPC को करना चाहिए था वो आपने किया है, ये फर्स्ट टाइम है कि गुरु नानक जी के ये गुरुद्वारा कल दर्शाए गए। धन्यवाद करता जिन्होंने मैं मौका दिता है कि मैं एक्चुअली बीइंग ए साइंटिस्ट मैं एक काइट नाल जुड़िया होया 40 सालों तो मैं ये सारे दुनिया नूं ये मैसेज दिंदा थ्रू काइट्स। जिहड़ी काइट है एक बड़ा अच्छा मीडियम है जिहदे नाल असीं अपनी दिल की गल अते कुछ सोशल इवेंट नूं दिखा सकते हैं। मैं एक काइट पर जिहड़ी सूई की बोरी जो निकल सकती है, मेरा नाम लिमका बुक ऑफ रिकॉर्ड इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड अते स्लोविक बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज है। ये तुसीं साडियां काइटां कल तुसी देख सकते हो, तुसी सारे त्रिकोण थिएटर आओ ते तुहानू बहुत बहुत खुला सदा दिता जाता है। थैंक यू। आई लाइक टू हैव यू नो द मोस्ट रेनाउंड मेरा पर्सनल फेवरेट मिंटो सिंह। मिंटो सिंह द रेनाउंड स्टैंड अप कॉमेडियन टेलीविजन प्रेजेंटर मिंटो सिंह। वी हैव मिंटो सिंह टुमारो एट द फेस्टिवल। ये देखो सीटियां बता देती हैं मिंटो सिंह इज हियर। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੰਦਾ ਕਾਮੇਡੀ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੋਨਸ਼ੀਅਸ ਹੋ ਗਏ ਵੀ ਐਸਾ ਹੋਊਗਾ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਦੀ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਇਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਫੀਲਡ ਇੱਦਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸਿੱਖ ਲੈਂਸ ਵਾਲੇ ਓਜਸਵੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਹੁਣੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ, ਇਜ਼ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਫਾਈਨੈਸਟ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੂਵੀ ਵੀ 84 ਭਾਜੀ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕੀਤੀ ਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜੀ ਕਾਮੇਡੀਅਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਸਾਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕੋਨਸ਼ੀਅਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਣਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਨੋਰਮਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਐਕਸਪੈਕਟ ਇਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਪੰਚ ਮਾਰੂਗਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਨਾ ਆਏ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਚਿੱਥੇ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਨੋਰਮਲ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਦੇ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਕਹਿ ਯਾਰ ਕਿੱਦਾਂ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਯਾਰ ਮੈਂ ਨਾ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਹਾਸੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕੱਢਾਂ, ਨੋਰਮਲ ਸਾਡੀ ਵੀ ਨੋਰਮਲ ਲਾਈਫ ਦਾ ਭਰਾਵਾ ਕਮੇਡੀਅਨ ਬੰਦਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬਾਈਕ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਅਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਗੋਲੀ ਚਲਾਓ ਦੱਸੋ। बहुत कुछ पता चलेगा ते बहुत सारी क्रेडिट चीजा होगी। सो थैंक यू जी। थैंक यू। I'd like to invite Lily Swan ma'am on to say a few words. Ma'am,
He is a very accomplished poet, bestseller author, and बाकी मैम के बारे में मैं जितना बोलूं कम है. मैम आप ही बोलें. नहीं नहीं आप बहुत ज़्यादा बोल गए हैं. वाइब्रो जी का खालसा वाइब्रो जी की फतेह. मैंने गुरु साहब ने बहुत नवाजिया है. मैं कभी सोच नहीं सी सकती जो मेरा जवान बेटा गुजरिया कुछ साल पहले कि मैंने इन्ने सारे अवार्ड मिल जाएंगे लिखनी वास्ते अपनी. मतलब मैं अंग्रेजी में किताबा लिखी हैं चार जिन्होंने बड़ी मकबूलियत हासिल हुई है. पंजाबी नज़मा लिखती हैं और अजकल मेरी उर्दू गजला भी गाई जा रही हैं. पर मैं इस फेस्टिवल में जाके इन्ना अपने आप को अच्छा समझ रही हूँ क्योंकि मैंने लगता है कि जो भी मैं अज हाँ वो क्योंकि मैं एक गुरु की सिख हाँ इस करके है. क्योंकि मैं सिखी के टेनमेंट्स में समझा है और वो की सिखाया सारे बुजुर्गों ने कि ओनली लव सिर्फ प्यार. जे असी प्यार ही करना भुल जावे तो असं कल सीख रहे क्योंकि गुरु नानक देव जी ने सू यूनिवर्सल लव सिखाया से. कल जो मैं थोड़ा अपनी पोएम सिखावगी या अपनी गल् करागी मैं हसावगी भी तेन बुलावगी नहीं. आई होप यू विल बी देयर एंड शेयर मी आउट. थैंक यू वेरी मच फॉर दिस ऑपरचुनिटी. बहुत बहुत everybody for being here today and for coming and for listening to us, and hope to see everybody tomorrow as well. Please bring your friends, family, whoever can come, even if you cannot come for the whole day, for a part of it is fine too, just to see what we have to offer. I think in all of this we all forgot to mention that the non-Indian productions are all documentary films. The short films are all mostly documentaries. And very, very interesting. We kind of handpicked the best of what we had to offer. So I think you will find them very, very interesting. So look forward to seeing all of you tomorrow. Bye, Rishika Khalsa. Bye, Rishika Khalsa.